समुद्र उफरने लगा और हवाओं में एक डरावनी गर्जना गूंजने लगी। इसी तूफान का नाम था हरिकेन मेलिसा। यह कोई साधारण तूफान नहीं था, बल्कि साल 2025 का सबसे शक्तिशाली हरिकेन साबित हुआ। इसने सबसे पहले जमैका के दक्षिण पश्चिमी तट को अपनी चपेट में लिया और जब यह जमीन से टकराया तब इसकी रफ्तार लगभग 300 किलोमीटर प्रति घंटा थी। इतनी तेज हवाएं कि घरों की छतें उड़ गईं, पेड़ जड़ों से उखड़ गए और पूरा देश मानो एक झटके में ठहर गया। कुछ ही घंटों में 77% जमैकन घरों की बिजली चली गई, अस्पतालों को नुकसान पहुंचा और कई सड़कों का तो अस्तित्व तक मिट गया। जमैका के प्रधानमंत्री एंड्रयू होलनेस ने कहा, जहां भी मेलिसा पहुंचा वहां सिर्फ विनाश हुआ है। अब सबसे बड़ी चुनौती है इस विनाश के बाद देश को दोबारा खड़ा करना। सरकार ने आपातकाल की स्थिति घोषित की और हजारों लोगों को राहत शिविरों में भेजा गया, लेकिन राहत कार्य शुरू भी नहीं हो पाए थे कि यह तूफान अपनी अगली मंजिल यानी क्यूबा की ओर बढ़ चला। मौसम विभाग के अनुसार